पहले स्टार्टर के कंडक्टर की ये पहले साउंड सुनिए। पहले इसमें प्रॉब्लम क्या हो जाती है, कभी कभी डस्ट कचरा भरने से, आ जाने से, ये कार्बन आ जाने से ये चीज़ का प्रॉब्लम आता है। कोयल अगर हमारा सही काम कर रहा है तो फिर ये डस्ट थोड़ा क्लीन कर देंगे, साफ़ कर देंगे तो ये परफेक्ट अच्छे से वर्क करने लगेगा। अभी ये हम सप्लाई चेक करके दिखा रहे हैं, सप्लाई सब कुछ ठीक ठाक, मतलब आउटपुट सब कुछ हमारा ठीक ठाक आ रहा है। लेकिन हाँ, जाते जाते एक चीज़ और, उसमें हमने एक गलती किया है, वो आप लोग को कमेंट करके बताना है कि उसमें गलती क्या हुई। आप लोग गौर से देखिए इस वीडियो को, गलती क्या हमने किया है, कमेंट